मेहनत कभी धोखा नहीं देती, लेकिन दिक्कत ये है कि लोग जल्दी हार मान जाते हैं। रास्ता मुश्किल लगे तो रुकना मत, बस सोचना, अगर ये आसान होता तो सब कर लेते। मेहनत का पसीना आज बहाना पड़ेगा ताकि कल ताली बजाने वालों के बीच सिर ऊंचा करके खड़ा हो सके, क्योंकि जब तेरा रिजल्ट बोलेगा ना, तब आवाज इतनी तेज होगी कि पूरे खेल का नक्शा बदल जाए। मेहनत कभी धोखा नहीं देती, लेकिन दिक्कत ये है कि लोग जल्दी हार मान जाते हैं। रास्ता